हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैंने आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ्रिज क्लीनिंग रूटीन। तो हर एक घर में फ्रिज होता है, पर हर एक का अपना अपना मेथड होता है इसको क्लीन करने का, और करना भी पड़ता है क्योंकि डेली जब हम जिस चीज़ को यूज़ करते हैं तो वो रेगुलर जो चीज़ें होती हैं वो गंदी होती रहती हैं। चाहे हम जितना मर्जी कोशिश कर लें फिर भी क्या होता है कि ये सारी चीज़ें जो है थोड़े टाइम बाद क्लीन करनी ही पड़ती है, क्योंकि हर एक घर में 2 से 4 लोग होते हैं। हर कोई अपने हिसाब से चीज़ को क्लीन करता है, रखता है, यूज़ करता है, तो उस हिसाब से हमें ज़रूरत पड़ती रहती है। तो आज मैं आपके साथ रूटीन शेयर कर रही हूँ रेफ्रिजरेटर क्लीनिंग का। तो सबसे फर्स्ट जो स्टेप है वो यही है कि आप इसको सबसे पहले सारा अपना रेफ्रिजरेटर जो है वो खाली कर लो, क्योंकि क्लीनिंग का मेथड तो यही है कि पूरा खाली होगा, उसके बाद ही हम नेक्स्ट प्रोसेस जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं 1 बाय 1 यहाँ से सारी चीज़ें जो है निकालती जा रही हूँ ताकि मेरा जो प्रोसेस है क्लीनिंग का वो अच्छे से हो सके। तो ये देखिए गाइड्स, यहाँ पे वैसे तो मैंने डिफ्रॉस्ट काफ़ी दिन पहले कर दिया था, पर फिर भी थोड़ा सा हो गया इसको। ये आइस ट्रे जो है, ये सारी चीज़ें मैं यहाँ से निकाल दूंगी 1 बाय 1। इसके डोर के और स्लैब्स की सारे जो आपने सामान रखा हुआ है वो आप सारा निकाल दो। और ये मैंने कुछ बीच में शीट्स बिछा देती हूँ। ये शीट मैं इसलिए बिछा देती हूँ क्योंकि मेरे बच्चे छोटे हैं तो वो कुछ ना कुछ गिरा देते हैं, तो इसलिए मैं शीट्स बिछा देती हूँ। तो इसके जो गैजेट लगे हुए हैं आप इनको भी निकाल दो, थोड़े आराम से निकालना, क्योंकि ये फिर अनब्रेकेबल तो होते ही हैं पर फिर भी टूटने का इनका डर रहता है। ये निकालने के बाद ये आपका बिल्कुल एकदम से खाली हो जाएगा। तो अब ये क्लीनिंग का प्रोसेस जो है वो मैं अब स्टार्ट करूंगी। सेकंड स्टेप जो मैं यूज करूंगी वो है मेरे जितने भी गैजेट ट्रे वगैरह है या फिर रैक थे जो, वो उनको सबको पहले मैं वॉश करूंगी। करने के लिए मैंने डिश वॉशर लिया है लिक्विड वाला। मैं सोप से नहीं कर रही हूँ क्योंकि उससे क्या है कि हार्श हो जाती है, थोड़ा इनकी ट्रेस स्क्रैचेस पड़ जाते हैं। तो आप भी कोशिश करना डिश वॉशर ही लेना, उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके इसको, क्योंकि ये बहुत थिक होता है, तो इसमें पानी मिक्स करके आप इसको थोड़ा लिक्विड ही फॉर्म में तैयार कर लेना।
ये फ्रिज के सारे गैजेट मेरे धुल गए हैं। अभी मैं जब तक इनमें से पानी सूखता है तब तक मैं फ्रिज की डीप क्लीनिंग करती हूँ। फ्रिज में से यहाँ से पानी टपकना अब स्टार्ट हो गया है, क्योंकि 10 मिनट का टाइम हो गया था मुझे वॉश करते हुए उनको। अब जब तक वो सूखेंगे तब तक मेरा ये वाला काम हो जाएगा। तो अब देखिए गाइस, यहाँ पे डेली यूज़ करने की वजह से ये कितना गंदा हो जाता है। तो अब इसको पहले हम ड्राई क्लॉथ के साथ अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। अब इस स्क्रबर पे मैंने विम ली है, तो अभी मैं ये पूरे फ्रिज पे अप्लाई करूँगी और अप्लाई करने के बाद कुछ मिनट के लिए इसको छोड़ दूँगी। फ्रेंड्स, क्या है कि चीज़ों को आप जितना मर्जी संभाल के रख सकते हो। मेरा भी ये फ्रिज कम से कम 12-14 साल पुराना है, पर ये है कि प्रॉपर चीज़ों की मेंटेनेंस से क्या होता है कि वो उनकी लॉन्ग लाइफ हो जाती है। जैसे कि आपने किसी चीज़ को बड़े प्यार से रखा है, संभाल के रखा है, तो उसकी क्या है कि लॉन्ग लाइफ हो जाती है। ऐसे ही है कि आप अपनी चीज़ों को खुद से संभालो, टाइम टू टाइम क्लीनिंग दो उनको, तो ये चीज़ें काफ़ी लंबे टाइम तक चल जाती हैं। और वैसे भी फ्रिज तो ऐसी जगह है जो सभी यूज़ करते हैं घर में, छोटे से लेके बड़े, और बच्चे तो खासकर सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्योंकि उनको तो एक बार पता चलना चाहिए कि फ्रिज में उनकी फेवरेट कुछ पड़ा है, स्वीट पड़ी है, कोल्ड ड्रिंक पड़ी है, तो वो तो बार बार खोलते ही हैं। और जब बार बार खुलता है तो आपको तो पता ही है, कभी कुछ गिर गया, कभी कुछ गिर गया। तो फिर भी क्लीनिंग तो साथ ही साथ चलती रहती है, डेली कपड़ा लगता रहता है, पर उतनी डीप क्लीनिंग नहीं हो पाती। फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ मेरी बास्केट है, और मेरी ये वाली जो आउटलेट है ये खराब हो गई है। तो इसकी वजह से जब डीफ्रॉस्ट होता है तो पानी फ्रिज के अंदर ही गिरता है, तो गिरने की वजह से यहाँ बास्केट जब मूव होती है तो उसकी जो है स्ट्रेन पड़ जाती है। तो मेरे भी कुछ ऐसे ही हुआ है, पर जब मैं इसको डीप क्लीन करती हूँ तो ये सारे स्टेन्स जो होते हैं वो मेरे निकल जाते हैं। आप भी जब भी फ्रिज क्लीन करो तो ऐसा कोई ज़्यादा हार्ड वाला नहीं, थोड़ा सा हार्ड वाला स्क्रबर जो यूज़ करो, जिससे आपके जो हार्ड स्ट्रेन हुई है, जैसे कई बार सब्जी गिर जाती है उसके पीले निशान पड़ जाते हैं, या फिर कुछ भी ऐसा गिर गया, तो उन चीज़ों को आप रिमूव कर सकते हैं। और जब भी आप क्लीन करते हो तो यहाँ रबड़ पे ज़रूर मारो, क्योंकि ये रबड़ जो है यहाँ पे, ये जो है यहाँ पे आपका ब्लैक पड़ जाती है। फ्रेंड्स, आगे आपकी आ रही है दिवाली, तो दिवाली में क्लीनिंग की रूटीन तो चल ही रहे हैं, तो ये वाली रूटीन भी मैं आपके साथ इसीलिए शेयर कर रही थी ताकि कहीं भी अगर आपको हेल्पफुल लगे तो आप इसको यूज़ कर सको। तो मैंने इसी से रिलेटेड, दिवाली की क्लीनिंग के रिलेटेड ही ये वाली वीडियो भी डाली है।
और नेक्स्ट और भी वीडियोस मैं ऐसी डालती रहूँगी जिससे आपको हेल्प होती रहेगी। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं या फिर कुछ भी ऐसा लगता है कि जो आपके यूजेबल हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो मैं डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे छोटे छोटे से निशान कभी हम रखते हुए कभी कुछ तो पड़ जाते हैं। ये सारे मैंने क्लीन कर दिए। तो जब भी आप क्लीन करो तो रबड़ पे जरूर मारो ताकि आपकी रबड़ भी साथ के साथ क्लीन हो जाए। वैसे तो कुछ खास नहीं होता, पर फिर भी होता है कि जैसे हल्दी के निशान पड़ गए या सब्जी गिर गई या फिर कुछ और गिर गया, ये सब होता है फ्रिज में। बाकी तो क्लीन ही होता है। पर जब आप डीप क्लीन कर रहे हो तो फिर तो आपको ऐसे करके पूरा करके निकाल के तो वो करना ही पड़ता है। पूरे पे आपका ये डिटर्जेंट अप्लाई होने के बाद आप सूखे कपड़े से एक बार इसको क्लीन कर देना, क्योंकि पहले ये होगा फिर उसके बाद वॉश करके फिर आप नेक्स्ट प्रोसेस कर सकते हो इसका। आपने जितना भी सोप लगाया था सारा ड्राई क्लॉथ से एक बार निकाल दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक बार इसको जो मैंने लगाया था लिक्विड विम इस पे, वो मैंने ड्राई क्लॉथ से सारा निकाल दिया। अब मैं पानी में डिप कर करके, सेकंड स्टेप ये है कि पानी में डिप कर करके मैं इसको दोबारा कर दूंगी क्लीन। अब मैं लास्ट स्टेप पे यही है कि मैं इसको पानी से अच्छी तरह भिगो के और इसका सारा सर्फ मैं इसका निकाल दूंगी, ताकि कहीं भी विम इसका जो है लगा ना रहे। इनकी ये पट्टियां सी होती हैं, एक बार से आप इसमें से भी हाथ घुमा दो ताकि कहीं रह ना जाए विम लगा हुआ। लास्ट मेथड है इसके आउटर कवरेज एरिया। एक बार इस पे गीला कपड़ा लगा के आप इस पे भी विम दोबारा यूज़ कर देना। देखिए यहाँ पे ब्लैक निशान पड़ जाते हैं ऐसे ही यूज़ कर करके इसको। तो अभी मैं इस पे बाहर लगाऊंगी।
यहाँ पे फ्रेंड्स जो हाथों के निशान पड़े थे वो सारे निकल गए। ऐसे इसके दोनों साइड्स भी आप क्लियर कर लेना। फ्रेंड्स ये मेरा अंदर और बाहर से दोनों तरफ से फ्रीज़र जो है क्लीन हो गया है। मैंने साइड्स भी वॉल कर दी हैं इसकी और अंदर भी हो गया है। अब मैं इनको फ़ैन चलाकर 10 से 15 मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ूंगी। देखिए स्ट्रेन सारे क्लियर हो गए हैं इसकी। तो उसके बाद ही मैं फिर इसमें बाकी के जो गैजेट्स हैं सारे अटैच करूंगी दोबारा से। पहले आप भी थोड़ी देर छोड़ दो ताकि ये ड्राई हो जाए, उसके बाद ही आप फ्रिज को ऑन करना। फ्रेंड्स ये था मेरा आज का व्लॉग। इस व्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपके मेरे इस व्लॉग में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड लॉट्स ऑफ लव।